अगर मशीन का व्हील जाम हो जाए तो बिल्कुल भी परेशान ना हो। आराम से व्हील खोलकर देखें, अगर कोई धागा वगैरह है, कोई मैल है, तो उसको अच्छी तरह से साफ़ कर लें। ये देखें कितना धागा है इसमें, सारा धागा निकालने से अच्छी तरह से इसको साफ़ करके दोबारा से इसी तरह फिट कर लें। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, अगर हो सके तो कमेंट्स कर दीजिएगा।